علينا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإياي فاتقون صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك أو كما قال صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم یہ اصلاحی مجالس جس مقصد سے منعقد کی جا رہی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ اس مقصد کو سمجھنے اور اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ آج کے اس پرفتن دور میں ایک کوشش ہے اور قاعدہ ہے من جدہ وجدہ، جو کوشش کرتا ہے اس کا نتیجہ بھی نکلتا ہے، وہ فائدہ اٹھاتا ہے۔ خود باری تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں والذین جاہدوا فینا لناجینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین، جو لوگ ہمارے راستے میں جد و جہد کرتے ہیں، محنت و مشقت کرتے ہیں، ہم ان کے لیے راستے آسان کر دیں گے، اور بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نیکوکاروں کے ساتھ ہے، یعنی اللہ کی مدد۔ چنانچہ پچھلے چار مجلسوں سے ایک سلسلہ شروع کیا گیا تھا، مقامات سلوک۔ ہر ایک مجلس کی ایک نوعیت ہوا کرتی ہے، سیاسی مجلس میں آپ جائیں گے تو وہاں راجکارن اور سیاسی باتیں سننے کو ملے گی، دعوت کے کام کے متعلق اس کا دائرہ کار چھ صفات ہے، اس کے متعلق وہاں مذاکرہ ملے گا، اور یہ اصلاحی مجلس جو تمام اعمال کی روح اور جڑ ہے، یہاں پر ان اعمال میں جلا پیدا کرنے کی، اس میں روح ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ چنانچہ حضرت محی السنہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بارہا فرمایا کرتے تھے کہ مدارس کی وجہ سے اعمال کا وجود ہوتا ہے، یعنی اعمال ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، دعوت کے کام کی وجہ سے اعمال کا وجود ہوتا ہے، اور تزکیہ کی محنت کی وجہ سے اعمال کو قبول نصیب ہوتا ہے۔ ایک ہے وجود اور ایک ہے قبول، دونوں میں بہت فرق ہے۔ اعمال کا وجود تو ہو گیا لیکن اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ہے تو نقصان کی بات ہے، خسرت دنیا والآخرہ۔ اور اسی لیے بعض حضرات جن کا نالج نہیں ہے وہ کنفیوز بھی ہوتے ہیں، دائیہ پیدا ہو رہا کہ تھوڑے سے اس کی وضاحت کر دیں۔ کچھ لوگ کہنے لگے کہ ایسی مجلس میں شرکت کرنا جس میں تشکیل نہ ہو وہ حجت ہوتا ہے۔ تو بھائی، تشکیل ایک تو اللہ کے راستے میں نکلنے کی ہے، اور ایک تشکیل اعمال کی ہے، یعنی حرام کا کام مت کرو، چوری مت کرو، جھوٹ مت بولو، تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، یہ تشکیل نہیں ہے۔ اسی لیے حضرت ابن ابی دنیا رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ایک کتاب ہے مقامات سلوک کے نام سے، تو ہر سالک کے لیے انہوں نے 10 اسٹیپس، 10 مراحل، 10 منزلیں لکھی ہیں کہ اگر وہ اس کو طے کرتا ہے تو سالک واصل باللہ ہوتا ہے۔ کیا مطلب؟ سالک واصل باللہ ہوتا ہے، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ سے اس کا تعلق قائم ہوتا ہے، اللہ کی معرفت اس کو حاصل ہوتی ہے، اور یہی بنیادی مقصد ہے کہ باقی چیزیں اس کے لیے سبب اور ذریعہ، اور سب ضروری ہیں لیکن اصل چیز تعلق مع اللہ۔ چنانچہ اس میں پہلا مقام لکھا ہے توبہ کا، اس کے متعلق 4 مہینے پہلے آپ نے تفصیل سے سنا۔ اس کے بعد ہے انابت، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف رجوع۔ اسی لیے تو قرآن نے کہا الا من جاء بقلب سلیم یا قلب منیب، اللہ کی طرف رجوع ہونے والا دل لے کر آئے گا تو آدمی کامیاب ہوگا۔
तीसरा मकाम था उसका जुहद, यानी दुनिया से बेरगबती। जैसे अभी आपने मलफूजात के अंदर सुना कि माल भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन माल की नाकदरी करके अगर आदमी उसको जाया करेगा तो पछताएगा, परेशान होगा। उसकी एक मिसाल देखिए ना, अभी आपने सुनी, हजरत ने लिखी है कि जैसे पत्थर लेकर पहाड़ पर चढ़ना मुश्किल है, तो माल कमाना इसी तरह मुश्किल है, खुसूसन हलाल तरीके से, और हलाल में अल्लाह ने बरकत रखी है। और माल को जाय करने की मिसाल ऐसी बयान की जैसे ऊपर से पत्थर लुढ़का दिया, नीचे आ गया, माल जाय हो गया। कमाने को वक्त लगता है और जाय करने को वक्त नहीं लगता। इसीलिए तो कुरान मजीद ने माल के हिफाजत की कितनी बड़ी जिम्मेदारी वाला तो सुफहा, अल्लाह ने जिस माल का तुमको निगरान बना है वो माल बेवकूफों के हवाले मत करो, अल्लाह फरमा रहे हैं। इसी तरह फरमाया कि सफर में अगर कहीं पर उधार का लेन देन करने की नौबत आए तो तुम उसके ऊपर गवाह बनाओ, मालूम हुआ कि अल्लाह हमारे माल की हिफाजत करना चाहते हैं, तो माल अल्लाह की नियमत है कि नहीं है। इसी तरह फरमाया कि फैदा खुजियत फौरू फिल अर्ज वक्त हो मिन फजलिल्लाह, जब नमाज से फारिग हो जाओ, यानी जुमा के बयान में खास तौर से आया, सूरह जुमा की आयत है, अल्लाह की सरजमीन में फैल पड़ो और अल्लाह का फजल तलाश करो। तो वहां सारे मुफसरीन ने लिखा है फजलुल्लाह से मुराद माल है, तो माल भी अल्लाह की नियमत है, तो आदमी उसको सही ढंग से कमाकर सही ढंग से खर्च करे। तो जुहद, तो माल तो कमाना जरूरी है, लेकिन माल की मोहब्बत दिल के अंदर न हो। जब दिल के अंदर आएगी तो फिर आदमी गुमराह हो जाएगा, नुकसान उठाएगा। और उसकी दलील क्या है कि अल्लाह के अहकाम को पामाल करके अगर कोई माल कमाता है, हलाल हराम की तमीज उठ गई, तो समझो कि माल की मोहब्बत इसके नजदीक ज्यादा है। और अगर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कमाता है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक खर्च करता है, आराम से बचता है, तो फिर ये इस बात की अलामत है कि माल वो बकदर जरूरत कमाना चाहता है, माल की मोहब्बत ने उसको अंधा नहीं किया है। और आज जिसके मुताबिक कुछ अर्ज करना है उसका नाम है ये पांचवी मंजिल, पांचवा मकाम वरा, वाव रा और आइन, वरा। वरा के माना परहेजगारी के हैं, और यही वो चीजें जिसकी वजह से इबादत अल्लाह के नजदीक मकबूल होती हैं। और कुरान मजीद की एक छोटी सी आयत तिलावत की गई, वह इया फत्तकून, अल्लाह फरमा रहे हैं मेरे बंदो तुम खास मुझ ही से डरो, इया खास मुझ से डरो। आदमी तो हर चीज से डरता है, बाज लोग तो झिंगुर से डरते हैं, बाज छिपकली से डरते हैं, बाज लोग होम मिनिस्टर से भी डरते हैं, अल्लाह ताला हिफाजत फरमावे उससे। अल्लाह फरमा रहे इया फत्तकून, खास तौर पर मुझसे डरो। तो अल्लाह से डर उसी वक्त हासिल होगा जबकि अल्लाह की मारिफत हो, अल्लाह से डरने के हुदूद को आदमी सीखे, उसका तरीक़ेकार उसके समझ में आवे। चुनाचे आप देखिए, जब किसी आदमी पर गम सवार होता है तो उसका खाना पीना छूट जाता है। रोजमर्रा हम देखते हैं कि नहीं देखते, इसकी मिसाल किसी खातून का नौजवान बेटा फौत हो गया और आप उसको कह रहे हैं चलिए खाना खाने के लिए, तो कहते हैं आप खाइए मैं बाद में खाऊंगी, भूख लगी है, परेशान है, लेकिन शिद्दत गम की वजह से खाना छूट गया। कोई स्टूडेंट एग्जाम के अंदर फेल हो गया, आप उसको कह रहे हैं चलिए मैं तो उसको आइसक्रीम खिलाता हूं, आएगा वो खाने के लिए, कहेगा तू खा अभी फिलहाल मेरी तबीयत नहीं चाह रही। तो हुज्न मलाल उसका असर यह होता है कि इंसान खाना पीना छोड़ देता है। हजरत फरमाते हैं कि अल्लाह का खौफ गुनाह छुड़ा देता है, समझ में आ रहा है, हुज्न व मलाल से जैसे खाना छूटता है, अल्लाह का हकीकी खौफ अगर किसी को आ जावे तो उससे आदमी के गुनाह छूट जाते हैं। और अगर कोई गुनाह पर गुनाह करता जा रहा है तो इस बात की दलील है कि अल्लाह का खौफ उसकी जिंदगी के अंदर अभी नहीं आया। और अल्लाह मोहलत दे रहे हैं, इम्हाल है, इस्तिदराज है। इम्हाल का मतलब मोहलत देना, इस्तिदराज आहिस्ता आहिस्ता पकड़ना। और ना कुरान ने कहा कि अगर अल्लाह तबारक तआला को गुनाहों पर पकड़ना चाहे मातरा काल अज़्ज़ा या मिन दाब्बा, रूई जमीन पर एक भी जानदार नजर नहीं आएगा। फसब आलिम रब्बू का सौत आजाब, अल्लाह ने उन पर अजाब का कूड़ा बरसाया। और जब अजाब का कूड़ा बरसाते हैं अल्लाह ताला तिघने का नाचना चाहते हैं। आपने देखा दुनिया में कितने मालदार
ओहदेदार, सियासी असर व रसूख रखने वाले, साहेब वजाहत, लेकिन जब अल्लाह की तरफ से अजाब का कोड़ा बरसा, खुद अपने औलाद के जरिए से अल्लाह ने चौक में जलील करवाया है उनको। देखें कि नहीं देखें, कितनी मिसालें। और इसी को सादे अंदाज में कहा जाता है, कैसे कैसे ऐसे वैसे हो गए, और ऐसे वैसे कैसे कैसे हो गए। अल्लाह की पकड़ का जब अजाब का मामला होता है, अल्लाह तबारक तआला उससे हिफाजत फरमावे। तो एक मिसाल देकर फरमाया कि हुज्न व मलाल ये इंसान को खाने से रुकाता है, खाना छुड़ा देता है, और अल्लाह का खौफ गुनाहों को छुड़ा देता है। चुनाचे वरा, यानी ये परहेजगारी है क्या? फरमाया वरा का मतलब ये है गलबे खौफ से हलाल को भी छोड़ना। ये बात जल्दी समझ में नहीं आएगी। गलबे खौफ से हलाल को भी छोड़ना, यानी जो चीज हलाल है अल्लाह के डर से उसको भी छोड़ रहा है, और ये सबसे आला दर्जे का तकवा है, और ये सबसे ऊंचे दर्जे का। चुनाचे बुखारी शरीफ के अंदर एक रिवायत आती है जिसके रावी हजरत नौमान इब्ने बशीर रज़ी अल्लाह तबारक तआला अन्हु, उस हदीस के अल्फाज हैं अल हलाल बय्यिन वल हराम बय्यिन व बैनहुमा उमूरु मुश्तबिहात, कि हलाल एकदम क्लियर है और हलाल भी एकदम क्लियर, यानी साफ, ये हलाल है और ये हराम। जैसे पानी हलाल है, शराब हराम है। वो जानवर जिनका ज़बह करके खाना अल्लाह ने हलाल करार दिया, उनका गोश्त हलाल, सुअर का गोश्त, मुर्दार का गोश्त हराम। तो हलाल भी एकदम साफ है और हराम भी साफ है, और उनके दरमियान कुछ उमूर ऐसे हैं जो मुश्तबा हैं, यानी उसका क्लियर वाज़े नहीं हो रहा है, साफ समझ में नहीं आ रहा कि हलाल है कि हराम है। तो इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुश्तबा चीज़ों से बचता है वो हराम से बदरजे अवला बचेगा। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही आप लोगों की? अगर नहीं आ रही तो पूछिए, आप बयान करना नहीं है, बातचीत करना है। जो शख्स मुश्तबा चीज़ों से बचेगा वो हराम से बदरजे अवला बचेगा, और जो शख्स मुश्तबा चीज़ को इस्तेमाल कर रहा है आज नहीं तो कल हराम में पड़ेगा। उसकी मिसाल मैं आपको बतलाता हूँ हदीस के जरिए से। खुद आज हदीस गुदरी सबक के अंदर कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते से गुजर रहे थे, तो फरमाया कि मुझे एक बाज़ मरतबा कोई खजूर रास्ते में पड़ी हुई नज़र आती है। अल्लाह की नेमत है कि नहीं खजूर? जैसे हमारे इलाके में खेतों में जाते हुए रास्ते में बेर पड़े हुए होते हैं। इरशाद फरमा मेरी तबीयत चाहती है कि वो ज़ाहिर न हो, इसको उठाकर खा लूँ, क्योंकि खजूर भी अल्लाह की नेमत है। लेकिन फौरन ख्याल होता है कि हो सकता है ये सदक़े की होगी। काय की होगी? सदक़े की। और बनू हाशिम के लिए अल्लाह तबारक तआला ने सदक़ात को हराम करार दिया है, लिहाजा उस शुबह की वजह से मैं उसको इस्तेमाल नहीं करता, यह मुश्तबा चीज़ से परेज। उसकी एक मिसाल हजरत अदीब ने हातिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बुखारी ही के अंदर है, ये फरमाते मैं अपने कुत्ते को जिसको ट्रेनिंग दी हुई है शिकारी कुत्ता, बिस्मिल्लाह पढ़कर अल्लाह का नाम लेकर शिकार पर छोड़ देता हूँ, और वो जाकर जानवर को शिकार करता है। फिर मैं अपने जानवर के करीब वहाँ जाता हूँ शिकार के करीब, तो देखता हूँ कि वहाँ और एक दूसरा कुत्ता मौजूद है। अब शुबा पैदा हो गया कि मेरे कुत्ते ने शिकार किया है या उस दूसरे कुत्ते ने। अगर जिस कुत्ते पर बिस्मिल्लाह पढ़कर शिकार पर छोड़ा गया था वो कल्ब मुअल्लम है, ट्रेंड कुत्ता है, उसका तो शिकार खाना जायज़, और एक आम कुत्ते ने अगर किसी जानवर को शिकार किया तो उसका खाना जायज़ नहीं है। अगर वो जिंदा है और पकड़कर ज़ुबा किया तो एक अलग मसला है। तो गोया शुबा पैदा हो गया। तो नौमान इब्ने बशीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स मुश्तबा चीज़ को छोड़ता है, यानी कन्फ्यूज चीज़, ये हलाल है कि हराम है अभी पक्का यकीन नहीं हो रहा है, तो उस मशकूक चीज़ को छोड़ने का फ़ायदा ये होगा कि वो हराम से बचेगा, और अगर मशकूक चीज़ को इस्तेमाल किया तो कल डेरिंग करके हराम को भी इस्तेमाल करेगा। होता है कि नहीं होता? छोटे बच्चों को अगर तरबियत न करें तो आज वो गुटखा खा रहे हैं, कल गांजा शुरू करते हैं, और उसके बाद फिर शराब तक नौबत पहुंचती है। क्या नहीं होती? क्यों? क्योंकि एक बुराई दूसरे बुराई को ले आती है। तो वरा और तकवा ये है कि मुश्तबा चीज़ों से भी आदमी अपने आप को बचाए। चुनाचे गुनाह को पहचानने का तरीका क्या है? कोई थर्मामीटर में निकला कि आज तक ऐसा कि ये गुनाह है या हराम है उसको पैसा है? लेकिन है। फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तफ्ते कल्बक अल-क़ल्ब खैर मुफ्तीन, तुम अपने दिल से फतवा तलब करो, दिल सबसे बेहतरीन मुफ्ती है। कोई आदमी चोरी भी अगर कर रहा है तो आप उसके दिल को पूछो
कि तेरा दिल इजाजत दे रहा है कि ये काम करने की, नहीं, क्योंकि दिल बदन इंसानी में बादशाह की हैसियत रखता है। मा हाका फी सदरिक, जो चीज करते हुए तुम्हारे दिल में खटक पैदा हो गई, समझो कि वो चीज मुश्तबा है या मशकूक है या हराम है। मगर कब तक होता है ये भी? जब तक दिल जिंदा है। और गुनाहों की कसरत की वजह से अगर दिल मुर्दा हो गया, तो जैसे किसी आदमी को जुकाम आ गया हो खूब इंतहाई दर्जे का, तो उसको खुशबू महसूस नहीं होती। अब मालूम हुआ कि खुसूर खुशबू का नहीं है, बल्कि इसके कुव्वत शामा डिस्टर्ब हो गई है। और मर्ज की तारीफ क्या है? मिजाज का हद एतदाल से हट जाना, उसको बीमारी कहते हैं। तो अब यहां पर उसको एहसास ही नहीं हो रहा है, तो फिर तो उसका दिल मर गया। हजरत हसन बसरी के पास एक शख्स ने कहा कि अजीब मामला हो गया लोगों का, हम कितना समझाते हैं लेकिन दीन पर तकवा तहारत पर नहीं आते, मालूम होता है कि इनके दिल सोए हुए हैं। तो हजरत ने फरमाया कि सोए हुए नहीं हैं, मोए हुए हैं। मोए हुए का क्या मतलब? मरे हुए हैं। अगर सोए होते तो जगाने के बाद जागता, जगाने के बाद भी जब नहीं जाग रहा तो इसका मतलब है कि उसका दिल मुर्दा हो गया है। तो उसको पहचानने का तरीका यह कि अपने दिल से फतवा तलब करो। अगर वाकई दिल के अंदर कुछ हिस्स बाकी है तो वह गुनाह को बतलाएगा कि यह गुनाह है। आज पूछो किसी नौजवान से, वो किसी गैर महरम से बातें करता है, दोस्ती के लिए पेंगे बढ़ाता है, बदनिगाही करता है, तो दिल खटकता है कि नहीं खटकता? लेकिन दिल के खिलाफ काम कर रहा है। चुनाचे आज हम लोग आबिद किसे समझते हैं? जो सबसे ज्यादा लंबी चौड़ी इबादतें करे। हालांकि इबादतें लंबी चौड़ी करना मतलूब नहीं है, इसको सुन लीजिए कान खोलकर। बल्कि बुनियादी चीज क्या है? अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हुज़ूर ने फरमाया, अबू हुरैरा कुन वरियान तकुन आबदन नास, बहुत छोटी हदीस है, बस खत्म, इतनी। या अबू हुरैरा कुन वरिया तकुन आबदन नास, अबू हुरैरा तुम परहेजगार बनो, सबसे बड़े इबादत गुजार बन जाओगे। परहेजगार बनो, सबसे बड़ी इबादत। 1000 नफल पढ़ सकता है क्या कोई? नहीं। लेकिन तकवा इख्तियार किया तो हजारों नफल से ज्यादा अल्लाह ताला इसको सवाब अता फरमाएंगे। चुनाचे हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, मिथकाल ज़र्रति मिन अल-वरी खैरु मिन अल्फ मिथकाल मिन अस-सौम वस-सला। अभी जो बात मैंने कहा था उसकी दलील हजरत हसन बसरी फरमाते हैं कि जर्रा बराबर परहेजगारी और तकवा हजारों गुना नमाज और रोजे से बढ़कर है। क्या फरमाए? जर्रा बराबर की परहेजगारी और तकवा हजारों दर्जे नमाज और रोजा से बढ़कर। और आखिरी में हदीस आएगी और इसी पर बयान मुकम्मल होगा कि ऐसा क्यों है। चुनाचे वरा यानी परहेजगारी के अकसाम क्या हैं? पहली किस्म है उसकी वाजिब। वाजिब का मतलब जिसके किए बगैर चारेकारी नहीं है। जैसे ईदैन की नमाज क्या है? वाजिब है। इशा के बाद 3 रकात जो वितर पढ़ते हैं वो क्या है? वाजिब है। तो तकवे और वरा का पहला दर्जा वाजिब है, और वो है अलहिजाब अनिल हराम। अलहिजाब अनिल हराम यानी हराम चीजों से पर्दा करना। हो गया, एक ही जुमला है। अब आप इसको लिखो और गौर करते रहो कितनी बातें इसके अंदर आ गई। वरा और बुजुर्गी का तकवे का पहला दर्जा यह है कि आदमी हराम कामों से परहेज करे। अब हराम में हराम बोलना, हराम करना, हराम खाना, हराम खरीदना, हराम बेचना, सारी चीजें आ गई कि नहीं आई? इसीलिए तो फरमाया कि अबू हुरैरा तुम तकवा अख्तियार करो, तकुन आबदन नास, सबसे बड़े इबादत गुजार बन जाओगे। तो पहला दर्जा वाजिब है, उसके बगैर चारेकार नहीं है, और वह अलहिजाब अनिल हराम यानी हराम से पर्दा, मतलब हराम से बचना। दूसरा दर्जा है वुकूफ़ अनिशुबहाति, और यह मुस्तहब है। दूसरा दर्जा मुस्तहब, और मुस्तहब की तारीफ क्या है? अगर आपने किया तो बेहतर, और नहीं किया तो कोई गुनाह नहीं, आपके ऊपर कोई जुर्माना और पेनल्टी नहीं आएगी। और यह दूसरा दर्जा उसका है शुबहात से बचना, मुश्तबा चीजों से बचना, जैसे अभी उसकी मिसालें दी गई। और तकवे का तीसरा दर्जा है फजीला यानी अफजल, एक वाजिब, दूसरा मुस्तहब, और तीसरा अफजल। और अफजल दर्जा क्या है? वल कफ अन कथीर अल मुबाहात, बहुत से जायज चीजों को भी छोड़ना। अब आदमी अगर मुश्तबा चीजों से न बचे तो जायज चीजों को छोड़ेगा क्या? मिसाल उसकी खाना खाना जायज है, बुजुर्गों के वाकयात के अंदर पड़ा
कि एक जमाने दराज तक फलां चीज खाने को तबीयत चाह रही थी लेकिन मैंने नहीं खाई, हराम थी क्या? लेकिन नफ्स के चोचले पूरे करने से बचाने के लिए वो चीज उसको नहीं दी। ये है कि अलकफू मिन कसीर मुबाहात, यानी बहुत सारे मुबाह चीजों से बचना। अब आदमी खाना खा रहा है, बकदर जरूरत खा लिया, अब तबीयत चाहते कि और खाऊं, लेकिन नफ्स को इसलिए लगाम लगाया कि ज्यादा खाने से नफ्स में शहवत पैदा होती है, और जब नफ्स में शहवत पैदा होती है तो फिर वो चोचले पूरे करने के लिए आमादा होता है। बीमारी के अंदर देखो आप आदमी कैसा ढीला होता है, अपने इलाके में उसको कहते हैं पके हुए पान की तरह। अब उसको बोलेंगे चलो जरा जूही के ऊपर और वो चौपाटी और क्या क्या होता है वो बॉम्बे में, जरा घूमने के लिए जाएंगे, और तू जा मैं तो कब्र की तरफ जा रहा हूं। क्यों? क्योंकि जिस्म के अंदर आजा व जवारे में उसकी कुव्वत खत्म हो गई, यही तो वजह है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो नौजवान शादी की उम्र को पहुंचा लेकिन शादी करने की ताकत नहीं है तो उसको रोजे रखना चाहिए, फैनलो विजाऊं, रोजा उसको गुनाहों से बचाने की ढाल के तौर पर काम करेगा। क्योंकि रोजे से क्या होता है, शहवत कम होती है मुस्तकिल रोजे रखने के बाद, इंसान ढीला पड़ता है। तो जायज चीजों को भी बाज मरतबा छोड़ना ये वरा का अफजल दर्जा है। कितने दर्जे हैं वरा के? तीन। नंबर एक वाजिब। वाजिब का क्या मतलब? हराम कामों से, हराम चीजों से बचना, सभी चीजें आ गई हराम के अंदर। दूसरा मुस्तहब। मुस्तहब का क्या मतलब है? यानी मुश्तबा चीजों से बचना, शक पता नहीं जायज है क्या नाजायज है, ऐसी चीजों को छोड़ देना। और तीसरा अफजल दर्जा है बाज हलाल चीजों को भी छोड़ना। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ में रिवायत है, इमाम बुखारी ने बाप कायम किया उसके ऊपर कि आपने फरमाया कि आयशा तुम्हारी कौम जब खाने काबा की तामीर कर रही थी तो उनके पास खर्च कम पड़ गया, चुनाचे हतीम को बाहर निकाल दिया उन्होंने। आपने देखा वो ना हतीम जो सर्कल है ना, वो आधा हाफ राउंड वो भी खाने काबा ही था उसके शुरू के अंदर के दो सब का हिस्सा, लेकिन उन्होंने उसको बाहर निकाल दिया। अब मैं चाहता था कि उसको हजरत इब्राहिम ने जैसे बनाया वैसे बनाऊं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने में क्या था, दो दरवाजे थे, एक तरफ से लोग दाखिल होते दूसरे दरवाजे से निकलते थे, और दरवाजे जमीन के बराबर थे। लेकिन कुरैश ने क्या किया, अपने चौधराट और दादागिरी कायम रखने के लिए दरवाजे कद आदम ऊंचे लगा दिए ताकि हम हर किसी को उसमें जाने न दें, और कभी खाने काबा का गिलाफ तब्दील करते हुए कोई आप मार रहे हैं तो देखिए उसके अपोजिट साइड में एक दरवाजा है, पत्थर के निशान नजर आते लेकिन उसको उन्होंने बंद कर दिया है। आप इसको अगर चाहे तो गूगल वगैरह पर भी सर्च करके देख सकते हैं। तो गर्ज ये कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा, मेरी ख्वाहिश ये थी कि मैं हजरत इब्राहिम की तरह खाने काबा को बनाऊं जैसा उनके जमाने में था, लेकिन मुझे ये ख्याल पैदा हुआ कि लोग कहेंगे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे बाप दादा के दीन को भी बदला और खाने काबा को भी बदल दिया, तो एक मसला पैदा होगा, लिहाजा मैंने उसको अपने हाल के ऊपर छोड़ा। तो ये है बाज़े मर्तबा जायज चीजों को भी छोड़ना पड़ता है इस डर से कि लोग फितने के अंदर मुब्तला न हो। फिर हजरत अब्दुल्लाह बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने खिलाफत के जमाने में खाने काबा को उसी तरह बनाया था, लेकिन हज्जाज इब्न यूसुफ ने उसको ढाकर फिर पुराना बना दिया। फिर हारून रशीद के जमाने में उसने ख्वाहिश की थी, हजरत इमाम मालिक से पूछा अगर आप इजाजत दें तो मैं उसको फिर वैसी बनाऊं कि जैसे हजरत इब्राहिम के जमाने में था। अल्लाह जज़ाए खैर दे, क्या फिरासत होती है उलमाए किराम और फकीहों की। फरमाया कि अब नहीं, अब जिस हालत पे रहने दो, वरना हर आने वाला बादशाह उसको खेल बनाएगा, ये तोड़ेगा वो बनाएगा, वो तोड़ेगा ये बनाएगा, चुनाचे उस वक्त से लेकर आज तक ऐसी ही है। तो अफजल यह है कि बाज मरतबा हलाल चीजों को भी आदमी छोड़ दे। बस अब मैं आपको कुछ मिसालें अर्ज कर रहा हूं वाकयात, और ये वाकयात इसलिए हैं कि कुरान मजीद में भी बहुत से बारे अल्लाह ने वाकयात के जरिए से समझाएं। कसस, अम्साल, हिकम, ये मजामिन है कुरान मजीद के। कसस यानी अंबिया किराम के वाकयात, फिर उसके बाद अम्साल, मिसालें दी अल्लाह तबारक तआला ने, और अहकाम है। चुनाचे कुछ मिसालें आप सुनिए, और ये इसलिए वाकया तर्ज कर रहा हूं मैं कि टाइम पास करना नहीं है, किससे कहानी सुनाकर हमको ऐसा एहसास होता है कि ऐसा हो सकता है क्या, अरे बाप रे इतना अवगढ़ है, कर सकते हैं क्या। तो जिन लोगों ने किया उनकी मिसालें मैं आपको अर्ज कर रहा हूं ताकि समझ में आ जाए। चुनाचे बनू इसराइल का वाकया, और बुखारी शरीफ में है ये हवाले के साथ। बनू इसराइल के अंदर एक आदमी ने अपनी जमीन बेची, पुराने जमाने का वाकया है।
और दूसरे ने जमीन खरीदी। अब रजिस्ट्री के अंदर होता है ना, वो जमीन और उसके साथ में जितनी चीजें हैं उसके साथ में बेचता हूं। लेकिन जब एक साहब ने जमीन खरीदी और किसी वजह से उस जमीन को खोद रहे थे तो उसमें से खजाना निकला, हंडा निकला है। खरीदने वाले ने कहा कि भाई मैंने सिर्फ जमीन खरीदी थी, अंदर का खजाना नहीं खरीदा था, लिहाजा ये खजाना तुम ले लो और जमीन मुझको रहने दो, मैं अपना काम करूं। कैसे लोग थे? उसने कहा कि नहीं, मैंने आपको जमीन बेची, मुझे पता नहीं उसमें क्या क्या था, लिहाजा ये तुम्हारा है, तुम ही रख लो। कह के लिए झगड़ा हो रहा है, ये कह रहा कि खजाना तू ले, बुखारी शरीफ की हदीस है, और वो कह रहा कि मेरा नहीं है, तू ले। और आज कह के लिए झगड़े होते हैं, और किसके साथ हो रहा है? अब्बा हुजूर के साथ हो रहा है। प्रॉपर्टी और जायदाद तकसीम करके दोगे तो किसकी प्रॉपर्टी रहे? मेरे पास भी आए लोग, जायदाद तकसीम करके दो। बोला किसकी? बोल ही नहीं आ रहा उसको। अरे मैं बोला मराठे में पूछूं क्या? जाहिर बात है कि बाप की जायदाद बाप की हयात में तकसीम करने का उससे मुतालबा करना यह है शरण दुरुस्त। बाप के मरने के बाद अल्लाह का कानून है, और बाप अगर अपने तौर पर दे वो उसकी मर्जी है, लेकिन बाप की हयात में उससे मुतालबा नहीं कर सकते। तो ना हक लेने के लिए आज झगड़े हो रहे हैं, और वहां पर कह रहा है कि मैंने बेच दिया, अब तुम जो चाहे करो। चुनाचे वो बात इतनी बड़ी कि खाजे के पास मुकदमा गया, और दोनों जाकर कह रहे हैं मैंने सिर्फ जमीन खरीदी थी, खजाना नहीं लिया। और ये कह रहा है कि मैंने सभी बेच दिया तो मुझको नहीं चाहिए। अब काजी भी परेशान हो गया कि क्या करना चाहिए। उसने कहा कि अच्छा ऐसा करो, अल्लाह ने उसको समझ दी उस काजी साहब को, कहा कि तुम्हारे पास कोई जवान लड़का है? उसने कहा कि हाँ मेरा एक लड़का है जिसके घर में खजाना मिला था जिसको, और जिसने जमीन बेची थी उससे पूछा तुम्हारे भी घर में कोई? कहा एक मेरी बच्ची जवान है, शादी की उम्र को आई हुई है। काजी साहब ने फैसला किया कि इन दोनों का आपस में निकाह करा दो, और ये जहेज का सामान दोनों को दे दो, जिंदगी भर काम में आएगा। तो ये कहे की वजह से हुआ, वरा और तकवा जिंदगी के अंदर था, उन्होंने उसका माल लेना पसंद नहीं किया। इसी तरह हजरत अली रजी अल्लाह तबारक तआला अन्हु, जुमा के खुतबे के अंदर हम पढ़ते हैं अशरे मुबशरा के नाम, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु रात के तनाई में हजरत उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास मुलाकात के लिए गए। क्या ईमान था, क्या बातें हैं, हमको तो इसके सच होने में शक होता है, हमको ना ऐसा हुआ क्या, हो सकता है क्या? चुनाचे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पूछा कि अली पर्सनल मैटर लेकर आए हो क्या, कोई सरकारी काम है? समझ रहे हैं, जाती काम से आए हो या कोई सरकारी काम है? कहा कि नहीं मैं अपने जाती काम से आया हूं आपसे मुलाकात करने के लिए। इतना सुनना था फूक मार के चराग बुझा दिया। हजरत अली फरमा रहे हैं कि हजरत मेहमान आने के बाद लोग चराग जलाते हैं और आप चराग बुझा रहे हैं। फरमाया वो तो मैं भी जानता हूं, लेकिन मैं सरकारी काम कर रहा था और तुम जाती मुलाकात के लिए आए हो। इस चराग में जो तेल जल रहा है वो बैतुल माल का है, और वो तेल अपने निजी गुफ्तगु के लिए नहीं है, लिहाजा मैंने चराग बुझा दिया। अब अपने घर का जाती चराग लेकर आऊंगा तो उसके बाद फिर हम आपस में बातचीत करेंगे। अब लोग बोलेंगे वो तो सहाबा थे, अशरे मुबशरा में थे। मैं आपको बताऊं माजी करीब का एक वाकया। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह मेरे दादा पीर हैं। दादा पीर का क्या मतलब? हजरत मुहीउद्दीन रहमतुल्लाह अलैह से मैंने बैत की थी हजरत पीर साहब से पहले, और उनके शेख हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ईशा की नमाज के बाद एक तालिब इल्म मस्जिद के अंदर मुताला करते हुए बैठे हैं और लोग नमाज पढ़ रहे थे। एक दीनी मदरसे का तालिब इल्म कुरान मजीद और कुछ अपने दरसी किताबें पढ़ रहा था। जब तक कुछ चार पांच आदमी थे वो पढ़ता ही रहा, फिर एक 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 करके सारे आदमी चले गए और एक आदमी अपना जूता पहन रहा था। जैसे ही सारे लोग निकल गए उस तालिब इल्म ने फूक मार के चराग बुझा दिया और दूसरा चराग जलाया। तो जूता पहन के आखिरी में जो साहब निकल रहे थे उनके जहन में ख्याल आया कि यार ये बच्चा हजरत थानवी से कुछ न कुछ ताल्लुक रखता है। बात नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ अभी, समझ में आ रहा है कि नहीं कुछ आपके? अरे यार इसका हजरत थानवी से कुछ न कुछ ताल्लुक है। पूछा बेटे आप क्या करते हो? कहा मैं फला मदरसे में पढ़ता हूं। पूछा आपने चराग क्यों बुझाया? ये कहा कि अभी तक मस्जिद का चराग जल रहा था, लोग नमाज पढ़ रहे थे सबके साथ, मैं भी मुताले के अंदर मशगूल था। अब सारे मुसल्ली चले गए, नमाज का वक्त भी खत्म हो गया, तो मैं जाती चराग जलाकर उसमें मुताला कर रहा हूं ताकि मस्जिद की रोशनी से ज्यादा मैं अपना फायदा नाजायज न उठा सकूं। और आज हमारे पास क्या है मस्जिदों का मामला? सीखने की चीजें हैं ये। हम जब बतलाते तो लोग बोलते हैं बहुत टैट मारते रहे, नहीं बोले
मैं टैट नहीं मारता, मैं आपके आखिरत बनाना चाहता हूं, अल्लाह गवाह, मुझे किसी से ज़ाती दुश्मनी नहीं है। हज़रत थानवी ने लिखा है, ये सार्वजनिक मकाम के लाइट ट्यूब वगैरह रोशनी जो होती है, फरमाया कि उसको गैर जरूरी इस्तेमाल मत करो, और तुम्हारी समझ में नहीं आ रहा है कि अभी जरूरत है या नहीं है, तो उसके लिए ऐसा करो कि थोड़ी देर लाइट बंद करके देखो, नजर आता है तो समझो कि फिर अब इसको जलाने की जरूरत नहीं, वरना दोबारा जलाओ। समझ में आ रहा है? तो ये सारी चीजें सीखने की हैं। कहा कि तुम हजरत थानवी से कुछ ताल्लुक रखते हो? उसने कहा कि हाँ, मैं हजरत से बैत हूं। फरमाया कि मेरे जहन में फौरन ये बात आई कि इस तरह का डिसिप्लिन और नज़्म ज़ब्त दूसरी जगह नहीं हो सकता। और आज हमारे पास एक पंखा जल रहा है तो दूसरे साहब दूसरा पंखा जलाकर खड़े होते हैं। मैंने तो बाज़ लोगों को यहां तक देखा, 42 साल हो गए वहां नमाज पढ़ते हुए, पता नहीं कब नंबर आएगा, मौलाना वसीम साहब ने डरा दिया। अल्लाह तबारक तआला हम सबको तैयारी की तौफीक अता फरमाए। समझ में आ रहा है कि नहीं? डरने की बात, दाढ़ी के बाल सफेद हो गए, पोते नवासे हो गए, और उसके बाद क्या क्या हो गए, सारी कई क्या अलामतें हैं इज़राइल अलैहिस्सलाम के तशरीफ लाने की। तो एक साहब को देखा, उन्होंने पंखा जलाया तो दो कदम थोड़ा और पीछे हटे, तो मैंने अंदाज़ लगाया कि वो एकदम सेंटर में नहीं आया था, इसलिए थोड़ा उसको पीछे हटाया। और यानी वड़िम्बा अगर छोड़े ना आपको पंखे के सेंटर से, तो उसके तालों पे लगना वो। हालांकि मस्जिद की सारी चीज़ें क्या हैं? अमानत हैं। अलवक्फ लिल्लाहिल करीम, मस्जिद की चीज़ें क्या हैं? अमानत हैं। तो ये बच्चे ने चिराग बुझाया, तो वो साहबा के दौर का वाक़या, हज़रत उमर का चिराग बुझाना, और मैं आपको जो सुना रहा हूँ ये हज़रत थानवी के ज़माने का। इससे अंदाज़ा लगाइए कि सरकारी माल में, बैतुल माल के माल में, मदरसों के माल में, मस्जिदों के माल में कितना ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। अभी हज़रत मौलाना सैयद हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह, मेरे और उनके दरमियान में एक ही वास्ता है, शाह अब्दुल गफूर साहब रहमतुल्लाह अलैह का, पहले मैंने उनसे बैत किया था। ईद की नमाज पढ़ाने के लिए गए हजरत ईदगाह में, तो वहां नए जाय नमाज बिछे हुए थे ईद के दिन, तो लोग तो खुश हो रहे थे, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हजरत ने पूछा भी जाय नमाज कहां से लाए नए? कहा वो फलां दुकान से मुसलमान के। पूछा है बेचने की है? कहा कि हाँ बेचने की हैं, ये सिर्फ ईद की नमाज पढ़े और झटक के ले जाकर रख दिए। बोले हजरत बेचने की हैं? फरमाया कि उसको उठाओ। पूछा क्यों? कहा कि वो दुकान में ले जाकर जब ग्राहक को बेचेगा तो ये कहकर बेचेगा कि जाय नमाज नए हैं, जबकि तुमने उसको एक मरतबा यूज किया है, ग्राहक को धोखा देना लाजिम आएगा, लिहाजा उठाओ इसके, उस पर नमाज मत पढ़ो। यह है वरा और तकवा। अब जब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला को वो मामला हुआ, तो फिर अहलिया का क्या मामला होगा? वो भी उसी तरह। चुनाचे एक मरतबा बैतुल माल में मुश्क आया, हम तो मुश्क देखते भी नहीं, अब मिलता भी नहीं हमको, बहुत कीमती असर है। डायरेक्ट कोई आदमी अगर नाफा सुन लिया, सूंघ लिया हिरन का, तो उसके नाक फूट जाएगी, नक्सीर फूटेगी, कौन निकलेगा, इतना कीमती होता है वो नाफ़ मुश्क अतर। तो तोलने की नौबत आई, हजरत उमर की अहलिया ने फरमाया कि मैं तोलती हूँ। कहा कि तुम मत तोलो, किसी और से तुलवाओ। पूछा क्यों? कहा कि जब तक तुम तोलती रहोगी उसकी खुशबू से तुम फ़ायदा उठाओगी, और मुश्क का फ़ायदा तो बहरहाल सूंघना ही है, लिहाजा तुम्हारे लिए बगैर इस्तेहकाक के, तुम्हारा हक न होती वो सूंघना पाया जाएगा, इसलिए मना करता हूँ मैं। एक मरतबा हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज बैतुल माल में तशरीफ ले गए, वहां खुशबू तकसीम हो रही थी, तो हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज नाक पकड़कर बैठ गए। लोगों ने पूछा क्यों? मुंह से सांस ले रहे हैं। पूछा क्यों, क्या बात है हजरत? फरमा इस वजह से कि बैतुल माल के मुश्क की खुशबू मेरे नाक के जरिए से दिमाग तक पहुंच रही है, लिहाजा इसमें मेरा हक नहीं है, तो मैं मुंह से सांस ले रहा हूं, जब तक तुम्हारा तोलना नहीं होता नाक को पकड़े रहूंगा मैं। आज यकीन आता है? आज हमारे पास लोग हाथी निगलते हैं और मच्छर का मसला पूछते हैं, नहीं समझे आप? हाथी अजम कर रहे हैं और मच्छर का मसला पूछ रहे हैं। जैसे हजरत हसन बसरी को एक शख्स ने पूछा था, हजरत कूफा का था पूछने वाला, कि मच्छर का खून अगर कपड़े पर लग जाए तो नमाज होगी क्या? बोला वाह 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 वाह, क्या तकवा है माशाल्लाह। किसका खून? मच्छर का खून अगर कपड़े पर लग जाए तो नमाज होगी क्या? हजरत हसन बसरी ने फरमाया कि अल्लाह के बंदे, तुम लोग तो हुजूर के नवासे हजरत हुसैन के कातिल हो कूफा वाले, और मच्छर का मसला पूछ रहा है कि जा अपना काम कर, निकल यहां से। तो हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज नाक पकड़कर बैठे रहे। ईद का दिन आया, माशाल्लाह 8-9 बच्चे थे उनके, दो बच्चे ऐसे थे कि उनको कपड़े नहीं मिले ईद के दिन, छोटे बच्चे, जाहिर बात है रोते हैं ईद के दिन। अब उनके वालिदा ने कहा कि बच्चों के लिए कहीं से कपड़ों का इंतजाम करो। फरमाया कि अब मैं कहां से कर सकता हूं, मेरे पास तो इतनी गुंजाइश नहीं है। फरमाया कि नहीं, देखो ईद का दिन है, बच्चे रो रहे हैं। बहुत ज्यादा इसरार के बाद, वो भी तो आखिर बाप थे,
اپنے خزانچی پر، جبکہ خود امیر المومنین ہے، خلیفہ ہے، کہا کہ مجھے ایک مہینے کی تنخواہ ایڈوانس دے دو، بعد میں اس میں سے وضع کرنا۔ اب جیسا راجہ ویسی پرجا۔ ادھر عمر ابن عبدالعزیز سے جب یہ معاملہ ہے تو ان کا خزانچی اور کیشیئر، وہ بغیر ورا والا، بغیر پرہیزگاری والا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے امیر المومنین، آپ کا حکم سر آنکھوں پر، لیکن آپ مجھ کو ایک بانڈ لکھ کر دو کہ میں ایک مہینے تک زندہ رہوں گا، ایک مہینے تک میں مرنے والا نہیں ہوں، تو پھر میں آپ کو ایک مہینے کی تنخواہ ایڈوانس دیتا ہوں۔ ان کا یہ میرے قبضے میں کہاں ہے؟ فرمایا کہ میں کہاں سے دوں؟ چنانچہ چھوٹے بچے رونے لگ گئے، بچوں کو سمجھایا کہ بیٹے میں تم سے اس حالت میں خوش ہوں، اللہ خوش ہے۔ تو بچوں نے کہا ہم بھی خوش ہیں۔ یہ تربیت کا نظام ہے، ورا اور تقویٰ۔ ایک مرتبہ ایک باندی نے حضرت عمر ابن عبدالعزیز کے سامنے خواب بیان کرنا شروع کیا، ابھی پورا خواب سنا بھی نہیں تھا، کہا امیر المومنین میں نے خواب دیکھا ہے کہ آپ پل صراط پر سے گزر رہے ہیں، اتنا سننا تھا کہ بے ہوش ہو کر گر گئے، پانی کے چھینٹے مارے، پنکھا ہلایا، تھوڑی دیر کے بعد ہوش آیا، تو کہا کہ آپ نے خواب بھی پورا نہیں سنا، بے ہوش ہو گئے۔ فرما کہ پل صراط پر سے گزرنے کے تصور نے مجھ پر غشی طاری کر دی۔ پھر وہ باندھی کہنے لگی میں آگے یہ بیان کرنا چاہ رہی تھی کہ آپ پل صراط پر سے گزر رہے تھے اور الحمدللہ بڑے تیزی کے ساتھ آپ نے اس پل کو پار کیا، لیکن آپ نے پورا خواب سنا ہی نہیں، پل صراط کا نام سنتے ہی بے ہوش ہو کر گر پڑے، اور آج ہمارے سامنے جنازے گزر رہے ہیں اور ہم لوگ موبائل کے اوپر باتیں کر رہے ہیں۔ جنازے کے اندر ایسا معلوم ہو رہا ہے، آج کل گزر کر دیکھو آپ، ایسا شادی میں آئے ہیں، شاید کسی فنکشن کے اندر حاضر ہوئے، حالانکہ جنازہ عبرت حاصل کرنے کے لیے، کیا دعا ہے اس کی؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم سب اللہ ہی کے ہیں اور ہم کو اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، احساس نہیں ہے۔ قبر میں جانے کے بعد کیا دعا پڑھتے ہیں قبرستان میں؟ انتم صلفونا و نحن بالاف و انا ان شاء اللہ بكم للاحقون، تم لوگ آگے جا چکے ہیں، ہم تمہارے پیچھے آ رہے ہیں اور عنقریب ہم تم سے آ کر ملیں گے۔ حضرت فضیل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، ابھی آپ نے ان کا نام سنا، پہلے کیا تھے؟ ڈاکوؤں کے سردار تھے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر ولیوں کا سردار بنایا، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا۔ یہ بڑے کرم کے فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، کوئی اپنے آپ کو بدلنا چاہتا ہے اللہ بھی یقیناً اس کو بدل دیتے ہیں۔ فضیل ابن عیاض رحمۃ اللہ علیہ، بکری تھی ان کے پاس ایک، وہ رسی توڑ کر بھاگ گئی، ڈھونڈنے لگ گئے کہ بھی بکری کہاں گئی۔ تلاش کرنے والے نے کہا کہ وہ فلاں امیر کے کھیت میں چر رہی تھی، جب اس کا نام سنا تو کہا کہ ارے اس کے کاروبار کچھ مشکوک اور مشتبہ ہیں، اور پتہ نہیں اس کی زمین کیسے اس نے خریدی تھی، چنانچہ زندگی بھر اس بکری کا دودھ استعمال نہیں کیا بعد میں، کہ اس کے گھر میں ایک مرتبہ چر کر آئے اس کے کھیت کے اندر، پتہ نہیں کہ اس نے اس جانور کا جو دودھ وغیرہ کیسے استعمال کروں میں، کیونکہ اب وہ مشکوک اور مشتبہ بن گیا ہے۔ امام ابن حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جن کے ہم اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں، ان کے تقوی کا کیا کہنا؟ بیسیوں مثال ہے ان کے تقوی کی، تو مستقل کتاب ہے لکھی ہوئی، ایک وقت نہیں، ایک دو مثال عرض کر رہا ہوں۔ کپڑے کی تجارت تھی ان کی، امام ابن حنیفہ علیہ رحمہ کی، اپنے خادم سے کہا کہ دیکھو اس کپڑے میں چھاپا ہے، عیب ہے، اس کو ذرا تم بیچو تو عیب ظاہر کر کے بیچنا، لیکن اتفاق ایسا ہو گیا کہ وہ نوکر عیب ظاہر کرنا بھول گیا، شام میں لا کر دیکھا تو پوری پوری قیمت ہے، پوچھا تم نے عیب ظاہر نہیں کیا؟ کہا کہ معاف کرنا میں بھول گیا۔ اب ہم جیسا اگر متقی ہوتا تو کہتا کہ تو 100 تھان لے کر گیا تھا، اب اس میں سے ایک تھان کے پیسے اس کپڑے کے، لہٰذا اس کو صدقہ کر دو۔ امام ابن حنیفہ فرمانے لگے اب وہ پیسے سارے اس نے ملا کر رکھا ہے، پتہ نہیں کون سے پیسے اس تھان کے ہیں، لہٰذا اس کی دن بھر کی پوری کمائی کو صدقہ کر دیا۔ یہ امام ابن حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا تقویٰ۔ ان کے زمانے میں کوفہ میں ایک بکری چوری ہو گئی، آج بھی ایک حدیث گزری، آس ابن ابی وائل کے پاس حضرت خباب ابن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوہار تھے، اور وہ آہنگر لوہار، کچھ اوزار وغیرہ بناتے تھے۔ آس ابن ابی وائل زمانے جاہلیت کے اندر اس کے پاس کام کرتے تھے، ان کی ادھاری حضرت خباب کی اس کے طرف باقی تھی۔ جب مانگنے کے لیے گئے تو مردود کیا کہنے لگا، اس وقت تک میں تیری ادھاری نہیں دوں گا جب تک کہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار نہ کر دے۔ حضرت خباب نے فرمایا کہ تو مر کر زندہ ہوگا تب بھی میں تجھ کو حضور کا انکار نہیں کروں گا۔ تو اس نے کہا کہ اچھا میں مروں گا کیا، میں زندہ بھی ہوں گا کیا؟ ٹھیک ہے، تو پھر وہاں مجھ کو مال بھی ملے گی اور اولاد بھی ملے گی، پھر میں وہاں تجھ کو دوں گا بولے قرضہ تیرا۔ اللہ نے آیت نازل فرمائی، افرایت الذی کفر بآیاتنا
وقال لو اوتينا ما لم ولدا اطلع الغيب ام اتخذ عند الرحمن عهدا. اللہ کے پاس اس نے عہد کیا ہے کیا؟ تو یہ مسئلہ بکری چوری ہو گئی. امام ابن پر رحمت اللہ تعالی علیہ بکری کے چرواہے کے پاس گئے, پوچھا کہ بھائی اس کی میکزیمم ایج کیا ہوتی ہے بکری کی, زیادہ سے زیادہ کتنے سال زندہ رہ سکتی ہے؟ اس نے کہا کہ 10 سال. اللہ اکبر کبیرہ, 10 سال تک امام حنیفہ نے بکری کا گوشت ہی استعمال نہیں کیا. فرما چوری کی بکری آج کٹی ہوگی, آج کٹی ہوگی اور آج کٹی ہوگی. اور یہاں پر اللہ حفاظت فرمائے, بچپن میں ہم نے ایک لطیفہ پڑھا تھا, بچپن کی باتیں میں بعض مرتبہ یاد رہتی ہیں. ایک بڑھیا نے پڑوس کی مرغی ذبح کر کے کھا گئی, ادھر کی مرغی گھر میں آ گئی تھی کھا گئی. اچھا اللہ کے بندے کھئی تو کھئی, ذرا پر ادھر ادھر پھینک دینا, وہ دروازے کے سامنے پھینک دی ہوگی. اب وہ جس کی مرغی چوری ہو گئی تھی, تلاش کرتے کرتے اس نے دیکھا کہ ارے میری مرغی کے پر یہاں نظر آ رہے ہیں, اس گھر میں گھسی. کہا میری مرغی آئی تھی کیا, پر تو نظر آ رہے ہیں. تو بڑی بھی رونے لگ گئی, دھاڑے مار مار کر رو رہی. تو عورت کو اچھا نہیں لگا کہ چلو ایک بوڑھی عورت ہے, شاید اس نے کھا لی کیا ہے. تو خیر بولے دادی اماں خالہ ماں چھوڑ دو, رو مت, جانے دو جو ہو گیا ہو گیا. تو کہنے لگی میں اس وجہ سے نہیں رو رہی ہوں, تیری مرغی میں نے چرا کر کھا لی تھی, رونا اس پر آ رہا تھا گوشت نہیں گلا تھا. بولے مجھے رونا اس بات پر آ رہا ہے کہ میرے منہ میں دانت نہیں ہے اور گوشت نہیں گلا تھا. اور ادھر امام علی پر رحمۃ اللہ علیہ کیا فرما گئے, 10 سال تک بکری استعمال نہیں کی. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے تھے میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا بدن انسانی کے وہ جز جو مال حرام سے پلتا ہے اس کو جلانے کے لیے جہنم کی آگ ہی کافی ہے. کتنے مرتبہ ہم نے فضائل اعمال کے اندر پڑھا, صدیق اکبر کا واقعہ کیا نہیں پڑھا ہم نے؟ کاہن نے کچھ کھانا لا کر دیا تھا, 2-4 لقمے پیٹ میں ڈال, 2 لقمے کہا کہ آپ نے پوچھا نہیں میں نے کہاں سے لایا. فرما کہاں سے؟ کہا میں کہانت کیا کرتا تھا, پانی پی پی کر قے کر کر کے نکالتے رہے. اور فرمایا کہ اسے ایک لقمے کو نکالنے کے لیے میری جان بھی جاتی تو بھی گوارا کرتا میں. کیونکہ حرام کا کھانے سے آدمی کی طاعت کا جو مادہ ہے انابت و خشیت رجوع اللہ, یہ ساری کیفیات ختم ہو جاتی ہیں. ایک بزرگ ہیں ابن عابد مقدسی رحمت اللہ علیہ, وہ بیچارے غریب تھے, کسان تھے وہ بھی اور ان کی بیوی بھی. انہوں نے کرائے پر زمین لی تھی کھیتی کرنے کے لیے. اب ایک دن وہ اپنے کرائے کے کھیتی میں ناگر مار رہے تھے کہ ہنڈا نکل گیا خزانہ. تو انہوں نے کہا کہ ارے باپ رے, یہ تو کرائے کی زمین ہے اور خزانہ نکلا, اب ہم کیا کریں؟ فوراً جیسے نکلا تھا اس کو زمین کے برابر کر دیا اور وہ کھیتی چھوڑ دی. فرمایا کہ اگر ہم کسی کو اطلاع دیں گے جس کا حق ہے وہ چھوڑ کر کوئی دوسرا لے لے گا, اور مالک سے کہیں تو پتا نہیں اس کا ہے یا کسی اور نے گاڑ دیا تھا, لہذا کہا کہ اس سے بہتر یہ کہ زمین ہی چھوڑ دو, جس طرح نکلا اس طرح دبایا اس کو اور دوسری کھیتی کرایہ پر لے کر پھر وہاں پر کاشت کرنے لگے. حضرت ابن عابد مقدسی رحمۃ اللہ تعالی علیہ, حضرت ابن مبارک کا تو نام آپ نے سنا ہوگا, یہ نوح ابن مریم کے انار کے باغ میں نوکر تھے. مبارک نام تھا ان کا, کیا نام تھا؟ مبارک. وہ نوح ابن ابی مریم ترک کا بہت بڑا مالدار آدمی تھا, بڑے بڑے باغات تھے اس کے باغ میں نوکر تھے. ایک دن نوح اس نے جوس مانگا پینے کے لیے اپنے غلام مبارک سے کہ مبارک تم انار کا جوس لے کر آؤ. وہ لے کر آیا, نہایت کھٹا, اس کے چہرے پر شکن پڑ گئے نوح کے. کہا کہ یہ کیا ہے تم؟ کہا دوسرا لے کر آؤ. دوسرا بھی اسی طرح. 3 مرتبہ ایسا ہوا تو کہا کہ یار تم کتنے سال سے میرے باغ میں کام کر رہے ہو, تم کو ابھی یہ بھی نہیں معلوم کہ کون سے انار میٹھے اور کون سے کھٹے ہیں؟ مبارک نے جواب دیا کہ آقا آپ نے مجھ کو نوکر رکھا ہے, باغ کی نگرانی کرنے کے لیے رکھا ہے, کھانے پینے کے لیے نہیں. ایک عرصہ ہو گیا میں نے آج تک ایک دانہ بھی آپ کے باغ کا انار کا نہیں چکا, مجھے کیا پتا کہ کون سا کھٹا ہے اور کون سا میٹھا ہے. جب باپ کا تقویٰ ایسا ہوگا تو ان کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ اولاد بھی حضرت عبداللہ کی طرح دیں گے, جن کو آج ساری تاریخ عبداللہ ابن مبارک کے نام سے یاد کرتی. یہ ہے تقویٰ, اسی کو کہتے ہیں ورع, زہد. حضرت ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, امام احمد, پہلے زمانے کے اندر ایسے ہوتا تھا کہ تنور سے جا کر لوگ روٹی خرید کر لاتے, سبزی خرید کر لاتے, یعنی پکا ہوا سالن اور روٹی. آج بھی بکتا ہے, یو پی میں بھی عام رواج ہے یہ, اپنے پاس بھی. تو چنانچہ ان کو سالن لانے کی ضرورت تھی, برتن لے کر گئے نان بھائی کے دکان پر, کہا کہ ہم کو تھوڑا سالن چاہیے. کہا ابھی تو نہیں آیا, تھوڑی دیر ٹھہری, آپ برتن رکھ کر جائیے, جب بھٹے سے پک کر آئے گا تو میں آپ کو دے دوں گا. وہ برتن رکھ کر گئے, تھوڑی دیر کے بعد آیا تو دیکھا کہ 10-12 برتن وہاں پر رکھے ہوئے ہیں.
इन्होंने दुकान वाले से पूछा, भाई मेरा बर्तन कौन सा है? कहा कि सब एक जैसे हैं, अब उसको पहचानना तो मुश्किल है, जो चाहे आप ले लो उसमें से, क्योंकि सबके अंदर मसावी सालाना कीमत उसके बराबर है। कहा कि वो तो ठीक है, लेकिन मेरा बर्तन आप नहीं पहचान सकते, मैं भी नहीं पहचान सकता, लिहाजा वो पैसे भी उसको दे दिए और बगैर वहां से लिए वापस आ गए कि मैं किसी और का बर्तन अपने घर कैसे ले आऊं, हो सकता है कि वो कुछ नया हो, मेरा कुछ पुराना हो। ये बारीक बारीक चीजें अपने घर वालों को भी समझाइए। कोई पास पड़ोस वाले अगर सालन डालकर देते हैं तो हम समझते हैं कि बर्तन के साथ हदिये में दिया है शायद उसने, जबकि ये चीजें कितनी अहमियत है आप अंदाजा लगाइए। मुझे ताज्जुब हो रहा है, साहबा के दौर की बात छोड़ दीजिए, मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह अभी हाल में जिनके फर्जंद मौलाना तकी उस्मानी हैं पड़ोसी मुल्क के अंदर, वो खाना लेकर आते अब्बा के कमरे में मुफ्ती शफी साहब के, तो फरमाते मियां तकी ये प्लेट और बर्तन जल्दी अम्मी के पास दे दो ले जाकर। तो ठीक है अब्बा देता हूं मैं, कुछ काम ना। फिर बोल रहा मियां तकी अरे बर्तन और लोटा दे दो। कहने अब्बा मैं कहा ना देता हूं बोल के। अरे यार अल्लाह के बंदे तू समझता ही नहीं, बोले अपने बेटे से फरमा रहे शेख उल इस्लाम मुफ्ती तकी से, अल्लाह के बंदे तू समझता ही नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं कि मैंने इस कमरे में जो चारपाई बिस्तर कपड़ा ये सिर्फ मेरा और बाकी मैंने सब तुम्हारी मां को दे दिया है, अब मेरा किसी चीज में हक नहीं है, ये गिलास और बर्तन यहां रखा रहा और मेरी इस हालत में मौत आ गई तो तुम मीरास का समझकर सारे भाइयों का हक होगा उसमें, हालांकि तुम्हारी मां की प्रॉपर्टी है, मां का गिलास है ये। ये कब की बात है? मुफ्ती शफी साहब के हाल में अभी। वो लंबी चौड़ी बातें दूर की नहीं अर्ज कर रहा हूं मैं, अपने माजी करीब की बातें हैं। हजरत मिर्जा मजहर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह, इनके मिजाज में बड़ी नजाकत थी। तफसीर मजहरी उलमा जानते हैं, हजरत खाजी सनाउल्लाह पानीपति के शेख हैं ये मिर्जा मजहर जाने जाना, बहुत नजाकत थी उनके मिजाज के अंदर। अगर वैसी नजाकत हो तो लोग मार के आका लेंगे आज के मुल साहब को, समझ में आ रहा है। बादशाह मुलाकात के लिए आया तो बोले मुझे प्यास लग रही है, तो बोले वो सामने मटका उठ पानी लेके पी, बोले बादशाह। बादशाह गया पानी लेकर पिया, अब उसके बाद सानक जो है थोड़ी टीढ़ी ढापा उसमें, फरमा तुझे किसने बादशाह बना रहे, तेरे को सानक भी सीधे ढापने के लिए नहीं आता, बोले। इनके मिजाज में इतनी नजाकत है, हजरत मिर्जा मजहर जाने जाना। और ये सारे वाकयात सही हैं बिल्कुल, मेरे पास किताब है, हवाले के साथ अर्ज कर रहा हूं। और अल्लाह का निजाम देखो, इनके मिजाज में जितनी नजाकत उनके होम मिनिस्टर उतनी रिवर्स, ये अल्लाह का निजाम है। बहुत सख्त मिजाज की, इतनी सख्त मिजाज की थी कि एक मरतबा उनका खादिम था पठान अफगानिस्तान का, उससे फरमान जाओ हमारे घर से जरा ये काम करके आओ। वो घर गया और कहा कि हजरत ने भेजा है मुझको फलां काम, तो अंदर से बड़ी भी बोल रहे कौन हजरत रे, वो एक्टर क्या आया है रे हजरत तेरा। इतना गुस्सा आया पठान को, कहने लगा अल्लाह के बंदे इसका गला दबा देना, मालूम हो रहा था, लेकिन हजरत की बीवी थी खामोशा, आकर कहने लगा हजरत इसको मेरा तो इतना गुस्सा है इसको मैं मार डालता। हजरत ने फरमा रे बाप रे मेरी गलती है, अब आइंदा तुझको नहीं भेजता मैं। हजरत आप क्या बोल रहे थे? वो कहेगा हजरत कहेगा क्या है? फरमाया अल्लाह के बंदे मैं उसकी कड़वी कसीली बातों पर सब्र कर रहा हूं, इसलिए अल्लाह ने मुझको यह मकाम अता फरमाया है, उसकी कड़वी कसीली बातों पर मैं सब्र कर रहा हूं, अल्लाह ने मुझको यह मकाम अता फरमाया। पूरी जिंदगी में एक मरतबा वो हजरत के कायल हो गई थी, पूरी जिंदगी में सिर्फ एक मरतबा। उसको भी लिखा है किताब में, वो अपने घर के अंदर बैठकर कुछ जवार चावल साफ कर रही थी, देखा कि हवा के अंदर एक मुसल्ला उड़ रहा है और उसके ऊपर कोई अल्लाह का बंदा बैठा हो जिक्र में मशगूल है, चश्मा जरा सा साफ करके देखा और कहा कि वाकई ये वली तो ये होना चाहिए, मुसल्ला उड़ रहा उसके ऊपर जिक्र के अंदर मशगूल। बहुत खुश हो गए कि ऐसे वली होते, और ये हमारा ड्रामे बाज बोले नाटक कर रहे। बाद में घर आए, कहा लगे आज मैंने वली को देखा है पूरी जिंदगी में। पूछा कौन? क्या? एक मुसल्ला उड़ा जा रहा था उसके ऊपर एक अल्लाह का बंदा जिक्र के अंदर मशगूल था। मैंने कहा कि वाकई अगर वली हो तो ये हो सकता है, और तुम हो वली, तुम्हारी हरकतें। पूछा अल्लाह के बंदे तूने देखा? कहा कि हाँ मैंने देखा। वाकई वो वली? कहा कि हाँ बिल्कुल पक्का वली है वो। फरमा वो मैं तो था, मैं ही मुसल्ले को। अच्छा मैं यही तो करूंगी, टेढ़ा टेढ़ा क्यों उड़ रहा था? मैं जब ही समझे कि ये अगर वली है तो थोड़ा टेढ़ा क्यों उड़ रहा है। तो इसीलिए कुरान मजीद के अंदर फरमाया गया, अल्लाह ने तुम्हारे लिए उनको पैदा किया, और हदीस कहते मिन ज़िलिन आवज, अल्लाह ने और तो कैसे पैदा किया, टेढ़ी पसली से। लिहाजा उसको एकदम सीधा करना चाहो तो नहीं कर सकते, और अपने हालात मत छोड़ो, अल्लाह के मामले में सीधा करते रहो और अपने मामले में नजरअंदाज करते रहो। जाने दो, नमक कम ज्यादा हो गया जाने दो, कपड़ों की स्त्री नहीं हुई जाने दो, अपना कोई काम नहीं हुआ जाने दो। ये नियत करो कि अल्लाह मैं आपके बंदी को माफ कर रहा हूं, मैं आपका बनता हूं, आप भी मुझे माफ कर दीजिए। तो हजरत मिर्जा मजहर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स ने अंगूर लाया,
हजरत ने एक अंगूर उठाया और मुंह के करीब ले जाकर वापस रख दिया, नहीं खाया। जिस खादिम ने अंगूर लाया था फरमाया, हजरत क्या हो गया आप अंगूर मुंह के करीब ले गए और रख दिए? फरमाया कि इस अंगूर में मुझे मुर्दों की बू आ रही है। किसकी? मुर्दों की। तो वो बड़ा परेशान हो गया, जिस दुकान से खरीदा था वहां गया और कहा कि क्या बात है मियां, तुम अंगूर कहां से लाकर बेचते हो? फरमाया कि वो फलां व्यापारी लाकर देता है, पता नहीं वो कहां से लाता है, मैं खरीदता हूं बेचता हूं। उसकी तहकीक की तो उसने कब्रस्तान के अंदर बेलें लगाई थी, कब्रस्तान के खाली जगह में बेलें लगाई और वहां से अंगूर लाकर फरोख्त कर रहा था। उनका तकवा, उनका वरा इस दर्जे का था, कहा कि मुझे उन मुर्दों से, अंगूरों से मुर्दों की बू आ रही है, अल्लाह हिफाजत फरमा। यह है तकवा। हजरत अली रज़ी अल्लाह तबारक तआला ने मदीने मुनव्वरा को दारुल खिलाफा बनाने के बजाय कूफा को दारुल खिलाफा बनाया। तो एक अलग तफसील उलमा जानते हैं जंगी मसलहत की बुनियाद पर, क्योंकि शाम से सरहदें उनके करीब थी इसलिए वहां रहना जरूरी था। लेकिन इतने लंबे जमाने में कभी वो पब्लिक के साथ खाना नहीं खाते थे, हजरत अली अपना खाना अलग खाते। हर जमाने में लोग होते हैं, बाज़ों ज़हन में ख्याल पैदा हो गया कि शायद उधर मुर्गे हजम करते होंगे, अकेले में बैठकर बकरे हजम करते होंगे, हालांकि ऐसा नहीं रहता हर जगह। बाकी कहा कि देखना ही चाहिए कि अकेले में क्यों खाना खाते हैं। चुनाचे गया तो देखा एक थैली निकाली, उसमें से सत्तू निकाला, आटा भुना हुआ सत्तू, पानी के अंदर मिलाया और खाया। पूछा कि हजरत ये क्या है? फरमा कि यही मेरे गजा है यहाँ, क्योंकि पता नहीं यहाँ के लोग किस तरह के कारोबार हैं, क्या तरीक़ेकार है उनका, ये मदीने मुनव्वरा से मैं मंगाता हूँ और उसी को मैं इस्तेमाल करता हूँ। हजरत अली रज़ी अल्लाह तबारक तआला, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जिला रहमतुल्लाह तआला अलैह एक बुजुर्ग हैं। 8:30 बजे इंशाल्लाह बात मुकम्मल होगी। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जिला रहमतुल्लाह अलैह मक्का मुकर्रमा में 30 साल तक रहे हैं। कितने साल? 30 साल। और कभी भी जमजम उन्होंने लोगों के हाथ का निकाला हुआ नहीं पिया। अब तो जमजम खैर मशीन से फिल्टर होकर आता है। 91 में हमने खुद देखा कुआं अंदर उतर कर, मोटर थी, अंडरग्राउंड था कुआं, अल्हम्दुलिल्लाह ढोल वगैरह भी वहां पर उस वक्त था, घर से के ढोल से निकालने का सिस्टम नहीं था। तो हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जिला अपने हाथ से पानी निकाल कर पीते जमजम का, 30 साल मक्के में रहकर। किसी ने पूछा हजरत इतने मशक्कत क्यों बर्दाश्त करते हैं, लोग पानी निकालते हैं आप इस्तेमाल कर लेते? फरमाया कि नहीं, पता नहीं लोग किस किस तरह के आते हैं, हो सकता है किसी का जिस्म मशकू का मुश्तबा माल से पला हुआ हो तो उसके पानी निकाले हुए से मैं इस्तेमाल करूं, ये मेरे लिए मुनासिब नहीं है। अब हम तसव्वुर कर सकते हैं ऐसा कि हो सकता है। हजरत थानवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, अभी हाल में जिनका तस्करा मैंने बतलाया आपको, माजी करीब के बुजुर्ग, एक मरतबा कहीं गए थे इसी तरह दीनी मजलिस में, वहां जाते हुए एक आदमी ने गन्ने का बंडल हजरत के हवाले दिया खिदमत हदीये के तौर पर, गन्ना। तब रेल का वक्त बिल्कुल करीब था, आप टिकट लेने के लिए आए तो फरमाया कि भाई गाड़ी तो ठहरी हुई है, तुम इसका लगेज करा दो मुझको गन्ने का। तो कहा कि अब तो ट्रेन आने वाली है, अब इसका लगेज कब करेंगे? इत्तेफाक से वो टीटी आया, वो पहचानता था हजरत को, कहा कि हजरत इस ट्रेन के अंदर मैं ही टीटी हूं, चेकर हूं, आप रख लीजिए वैसे और आगे चले जाइए, आप कोई परेशानी हाल नहीं। फरमाया कि मुझे उसके आगे जाना है। तो कहा उसके आगे का टीटी मेरे पहचान का है, मैं उसको कह दूंगा कि गन्ने का लगेज इन्होंने नहीं किया, इसको छोड़ दो। कहा उससे भी आगे जाना है। कहा उसके आगे और कहां जाओगे, गाड़ी तो जाती नहीं उसके आगे, एंड है वहां। फरमाया उसके आगे जाना है। पूछा कहां? अल्लाह के पास। फरमाया मुझे कहां जाना है? अल्लाह के पास जाना है, और मैंने सरकारी माल इतना नाहक तरीके से इस्तेमाल किया तो अल्लाह के पास क्या जवाब दूंगा। और आज क्या कर रहे हैं? अकड़े डालकर बिजली चुरा रहे हैं और उसके अंदर कुरान मजीद की तिलावत हो रही है, और उसके बाद करें मुल साहब वसवसे चाह रहे हैं जो नमाज में बोले, नमाज में क्या हो रहा है? वसवसे आएंगे। अरे भाई जिस तरह माल इस्तेमाल होगा उस तरह के हालात आएंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो तहारत का एहतमाम नहीं करता सही ढंग से उसको वसवसे आते हैं। अब तो थोड़ा सा माहौल बदल गया, वरना एक जमाने तक यह हाल था कि हम्माम ही में पेशाब करते और उसी में गुस्ल करते थे लोग। देहातों में अभी भी यह सिलसिला है, वसवसे नहीं आएंगे। इस्तंजवानिल बौल फिन आमत अज़ाब अल-क़ब्र मिन, पेशाब के छींटों से एहतियात करो, आमतौर पर अज़ाब अल-क़ब्र उसी से होता है। चुनाचे आपका एक खलीफा था हजरत थानवी का, कैसी बारीक बातें हैं, किससे कहानियां नहीं, टाइम पास करना नहीं, इंजॉय और जोकिंग नहीं है, शायद कि उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। एक खलीफा आया हजरत थानवी के, उनके साथ बच्चा था मुलाकात के लिए, सलाम हुआ मुसाफा हुआ। अब ये कोई पूछने की बात है क्या, ये बच्चा किसका है? फरमा मेरा है। कहा इसका कितना टिकट लिया आपने? कहा कि बच्चा ये है 13 साल का,
लेकिन दिखने में 8-9 साल का है, इसलिए मैंने इसका हाफ टिकट लिया है रेल के अंदर। हजरत ने फरमाया कि तुमने धोखा दिया ट्रेन वालों को, सरकार को धोखा दिया, और मैंने तुमको खलीफा बनाया तो मेरे से गलती हो गई। कहा कि तुम पूरा टिकट लेना चाहिए था, हाफ लिया, तुमने धोखा दिया, लिहाजा तुम्हारी खिलाफत भी सल्ब करता और हका लिया अपने पास से उनको। ये थे अल्लाह वाले जिनके जिंदगी में वरा और तकवा इस तरह था। अब ये मर्दों की मिसालें सुनी आपने, एक दो मिसालें औरतों की सुन लीजिए। एक खातून थी जो अपने शोहर के साथ बैठी हुई कुछ काम कर रही थी, अचानक इत्तला आई कि खुसर का इंतकाल हो गया है, ससरे का इंतकाल हो गया है। फौरन चिराग बुझा दिया। शोहर ने कहा ये क्या किया तुमने नादानी? कहा कि आपके अब्बू का इंतकाल हो गया है और हम कंबाइंड फैमिली के अंदर रहते हैं, इस चिराग में जो तेल जल रहा है उसमें दीगर भाइयों का भी हक है, अगर हमने उससे इस्तेफादा किया तो मीरास के अंदर कहीं खुदा न खास्ता कमी ज्यादती न हो। और आजकल तो बहनों का हक ही नहीं दे रहे हैं लोग, दे रहे हैं नमाजी, मुत्तकी, हाजी, मोतमिर और क्या क्या, बहनों का हक नहीं दे रहे। कल क़यामत में पता चलेगा, अभी जब तक मौका है दे देना चाहिए। अभी एक जोड़ा बयत है अपने ही जिले के, मियाँ बीवी दोनों आए, उन्होंने कहा कि हमारे अब्बा का इंतकाल हो गया है, अरसा हो गया, भाइयों को मैं कह रहा हूं कि बहनों का हक दो, तो वो देने के लिए तैयार नहीं है। और बहनें भी बोल रहे कि नहीं तो नहीं जान दो बाबा क्या करने का। और ना मसला क्या है? मैंने कहा कि नहीं बहनों का हक तो देना चाहिए मेरा इसमें से आपको। कहा कि सब भाई नहीं मान रहे तो मेरे हिस्से में जो जायदाद आदि है उसमें से मैं अगर अपना बहनों का हक किसी आलम दीन से हिसाब पर आके दे दूं तो मेरे अल्लाह के पास पकड़ होगी। मैंने कहा नहीं आप बरी जिम्मा हो जाएंगे, आपके पकड़ नहीं होगी, दीगर भाई नहीं देते छोड़ दो। तो फौरन चराग बुझा दिया और कहा कि इसमें मीरास का जो हक है तमाम लोगों का उस तेल के अंदर, लिहाजा मैं उससे इस्तेफादा करना नहीं चाहता। एक खातून आटा गूंद रही थी, शौहर का पारा चढ़ गया किसी वजह से, इसलिए हदीस में आता है कि गुस्सा अगर खड़े होने की हालत में आए तो क्या करो, बैठ जाओ। कभी प्रैक्टिकल किया कि इस मजमे में किसी ने? नहीं किया, करना भी नहीं चाहते। करके देखो ना एक मरतबा, किसी को खड़े होने की हालत में गुस्सा आए तो बैठ जाओ, बैठने की हालत में गुस्सा आए तो लेट जाओ, लेटने की हालत में गुस्सा है उठकर वुजू कर लो। ये इसके स्टेप्स हैं। फरमाया कि गुस्सा आग से है और आग को पानी से बुझाया जाता है, जब वुजू करोगे तो गुस्सा खत्म होगा। आटा गूंद रही तो गुस्सा आ गया, धड़ धड़ तलाक दे दिया उसको उसने, फौरन उसने आटा छोड़ दिया। कहा कि अभी इस आटे के ऊपर मेरा अकेले का हक नहीं रहा है, मैं मसला पूछूंगी और उसके बाद, क्योंकि अपने तलाक दे दिया तो मैं तुमसे अलायदा हो गई, अब इद्दत का खर्च है वो शोहर के जिम्मे, कंबाइंड फैमिली पर नहीं आता वो खर्च। ये बारीक मसले औरतों के तकवा के। इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह अलैह के पास एक बड़ी भी आई, उन्होंने कहा कि मैं सूत काटती हूं, चरखा होता है ना, सूत काटती हूं मैं, और मैं चांद के रोशनी में काटती हूं सूत। एक मरतबा ऐसा हो गया कि सड़क के ऊपर से कोई सवारी जा रही थी, गालिबन बादशाह की थी, बहुत ज्यादा उसके अंदर रोशनियां थी, शमय थी और चकाचौंध मामला बेनतिया रोशनी, तो मैंने उसमें और ज्यादा सूत काटा। लेकिन अब मेरे जहन में ख्याल आ रहा है कि उस रोशनी से जो मैंने फायदा उठाया सूत काटा, ये मेरे लिए जायज है क्या नाजायज है? बात समझ में आ रही? हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल ने फरमाया कि तुम्हारे लिए नाजायज है, सिर्फ नाजायज नहीं फरमाया, तुम्हारे लिए। जवान बेटा बैठा था, उसने कहा अब्बा जायज होना तो सबके लिए होना और नाजायज है तो सबके लिए, आप कहेंगे तुम्हारे लिए नाजायज। कहा बेटे तुम पहचानते हो कौन है ये? कहा नहीं मालूम। कहा यह हजरत बिशर हाफी रहमतुल्लाह अलैह की बहन है ये। कौन है? हजरत बिशर हाफी रहमतुल्लाह अलैह की बहन है, और उनके घर के तकवे का मेयार ये है कि बादशाह के रोशनी से इस्तेफादा करके इनको सूत काटना भी जायज नहीं है, इसलिए मैंने मना किया है। इसी तरह एक अमीर शख्स था, मियां बीवी दोनों अमीर, बेनतिया दौलत दी अल्लाह तबारक तआला ने। एक मरतबा वहां के गवर्नर ने नाजायज टैक्स बिठाया, किसके ऊपर? पब्लिक के ऊपर, याय पर नाजायज टैक्स बिठाया। अब गरीब लोग बड़े परेशान हो गए, जैसे आजकल टैक्स है जीएसटी सीएसटी और इतना ज्यादा जुल्म हो रहा है अल्लाह की पना, लेकिन पता नहीं अखले के ऊपर पत्थर पड़े हैं कि लोग जो है फिर ताइद में है। अभी मदरसे में काम शुरू हुआ था, हमने कहा कि भाई पत्थर मंगाना है, पता चला कि जीएसटी की वजह से वो बंद है, पत्थर पर भी जीएसटी वगैरह लगने वाली है, ये हालात है। टैक्स लगाया उसने, बड़े परेशान हो गए गरीब। एक खातून को मालूम हो गया तो उसने, बहुत मालदार थी, शोहर भी बड़े नेक और उनकी बीवी उससे नेक, वरा और परहेजगारी की जिंदगी गुजारने वाले, उसने अपने सारे जेवरात निकालकर एक कपड़े में बांधे और कहा कि ये उस गवर्नर को दे दो जिसने गरीब रियाय के ऊपर टैक्स बिठाया है, शायद मेरे जेवरात से एक साल का टैक्स उन सब की तरफ से अदा हो जाएगा। उसने जेवरात का पोटला खोला तो उसमें हाथ के कुछ जेवरात,
नाक के, कुछ कानों के, कुछ गले के, उसको शर्म आई, एहसास हुआ कि खातून जो इतनी सखावत का मुजाहरा कर रहे, मैं टैक्स क्यों बिठाऊं इसके ऊपर। कहा कि ठीक है, ये बुआ बांध दिया और कहा जिसका लाया उसको वापस दे दो, अब मैं टैक्स माफ करता हूं, नहीं लूंगा, जिसका लाया उसको वापस कर दो। जब जेवरात उनके पास गए तो अब अंदाजा लगा, ये बात है सुनने की। कहा कि अच्छा, उसने खोलकर देखा था कि जेवरात का पोटला, वो खातून पूछ रही ले जाने वाले से। कहा कि हाँ, खोलकर देखा, तभी तो उसका दिल पसीज गया कि एक औरत के हाथ के, कान के, नाक के जेवर है। फरमाया कि अरे जिस जेवर के ऊपर गैर महरम की निगाह पड़ी है, अब मैं उसको जिंदगी भर कभी नहीं पहनूंगी। उस जेवर के ऊपर गैर महरम की निगाह पड़ी है, लिहाजा उसको बेचो और अल्लाह का घर तामीर करो। चुनाचे उसको बेचकर जामा मस्जिद बनाई गई वहां पर। यह औरतों का तकवा है। आज हमारी माएं बहनें वो भी सुन रही हैं ऑनलाइन, वो इससे सबक हासिल करें और अपनी जिंदगी के अंदर तकवा पैदा करने की कोशिश करें। चुनाचे आखिरी बात, बयाकी शरीफ की हदीस है जो मैंने अर्ज किया था कि आखिर में हदीस आ रही है। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुत्तकी के दो रकात गैर मुत्तकी के हजार रकात से बेहतर है। नहीं समझ में आया? वरा वाले की दो रकात बगैर वरा वाले की 1000 रकात से बेहतर है। और एक आखिरी हदीस सुन लीजिए, मल्लम यकुल्लहु वरुन यसुद्दुहु अन मासियतिल्लाहि इज़ा खला लम यअबउल्लाहु बिशयइन मिन अमलिही। इसका तर्जुमा यह है कि जिस शख्स का वरा और तकवा उसको तन्हाई में गुनाहों से नहीं रोकता। तर्जुमा समझ में आ रहा? जिस शख्स का तकवा और वरा उसको तन्हाई में गुनाहों से नहीं रोकता, अल्लाह ताला को उसके जलवत के आमाल की कोई जरूरत ही नहीं है। नहीं समझ में आ रहा? आ गया? क्या फरमा रहा है कि जिस शख्स का वरा और तकवा उसको तन्हाई में गुनाहों से न रोकता हो, तो अल्लाह ताला को उसके जलवत के आमाल की जरिए बराबर पना नहीं है। आज माशाल्लाह मजमे के अंदर तो मुत्तकी बने हैं, लेकिन तन्हाई के अंदर गुनाह होते हैं। उसका वाहिद इलाज ये है कि हम वरा इख्तियार करें, अपनी जिंदगी में तकवा पैदा करें और ये तस्वुर करें, अलम यालम बि अन्न अल्लाह यरा, क्या नहीं जानते कि अल्लाह ताला देख रहा है। इस तस्वुर के साथ इंशाल्लाह गुनाह छूटेंगे। अल्लाह ताला मुझको आपको वरा यानी परहेजगारी इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला मकामात सुलूक को हमारे आफियत के साथ तय फरमा कर अपनी मारिफत नसीब फरमावे। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।